अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। क्या आपके बच्चों का सीना जकड़ा रहता है? सांस की तंगी की वजह से नींद मुतासिर होती है? तो आप विक्स बाम का इस्तेमाल करें ताकि बच्चे सुकून से नींद पाएं। इसको बरह रास्त बच्चों की चेस्ट पर लगा सकते हैं। सर दर्द की सूरत में बरह रास्त सर पे भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा गर्म पानी में डालकर बजरिया भाप दवाई ले सकते हैं। याद रहे, नौज़ायदा बच्चों के नाक के अंदर या इर्द गिर्द हरगिज ना लगाएं। शुक्रिया।